नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्नो स्पॉट में। तो आप अगर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाएं और साथ में दबाएं नोटिफिकेशन बेल को, ताकि हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिल सके, जो कि होती है जॉब से रिलेटेड। तो आज मैं आपको जॉब के बारे में बताऊंगा। जैसा कि अगर आप डिफेंस में जाना चाहते हैं तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है। आप असम राइफ़ल का फॉर्म भर सकते हैं, जो कि 31 तारीख से निकला हुआ और 213 वैकेंसी है इसमें। तो इसमें लास्ट डेट है 27 अप्रैल 2018। तो इसमें 213 वैकेंसीज़ हैं, जिसमें सोल्जर, इलेक्ट्रीशियन, कुक और अदर वैकेंसीज़ हैं। अगर आप वैकेंसी ट्रेड वाइज वैकेंसी देखोगे तो जीडी मतलब जनरल ड्यूटी की है 171 पोस्ट और पर्सनल असिस्टेंट की एक। तो आपके पास बहुत अच्छा मौका है। जल्दी से अपने नज़दीकी साइबर कैफ़े या लोकमित्र केंद्र में जाइए और ये फॉर्म भर दीजिए। धन्यवाद। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और साथ में दबाएं नोटिफिकेशन बेल को। थैंक यू।